क्या आप खर्राटों से परेशान हैं? क्या आपके पेरेंट्स, हस्बैंड या वाइफ के खर्राटों ने आपका जीना दूभर कर दिया है? आपको जान के हैरानी होगी कि आज स्नोरिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पूरे वर्ल्ड में हर तीसरा अडल्ट स्नोरिंग का शिकार है। आप सबके लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि खर्राटे हमारी नोज की वजह से नहीं, बल्कि गले में सांस की नली बंद हो जाने से होती है। जब आप रात को सो जाते हैं तो आपका निचला जबड़ा पीछे की तरफ गिर जाता है और आपकी सांस की नली को ब्लॉक कर देता है। इससे गले के पीछे सॉफ्ट टिश्यू वाइब्रेट होता है और हमें उसकी आवाज खर्राटों की तरह सुनाई देती है। इस प्रॉब्लम को स्लीप एपनिया के नाम से भी जाना जाता है। नो स्नोर्स एंटी स्नोरिंग डिवाइस यह एक डेंचर की तरह दिखने वाला ओरल अप्लायंस है जो आपके खर्राटों पर फुल स्टॉप लगा देता है। नो स्नोर्स आपके निचले जबड़े को सपोर्ट देकर थोड़ा सा आगे कर देता है ताकि आपका जबड़ा सोते समय पीछे ना गिरे और सांस की नली खुली रहे। नो स्नोर्स स्लीप एपनिया पेशेंट्स के लिए FDA द्वारा प्रमाणित है और आप इसे बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के भी ऑर्डर कर सकते हैं। यही नहीं, नो स्नोर्स जैसे डिवाइसेस के इस्तेमाल का समर्थन कई बड़ी बड़ी हेल्थ वेबसाइट्स और इंस्टीट्यूट्स भी करते हैं। आपकी और आपके घर वालों की नींद और आराम कीमती है। इसे खर्राटों की वजह से बर्बाद ना होने दें। आज ही हमारी वेबसाइट से ऑर्डर करें नो स्नोर्स एंटी स्नोरिंग डिवाइस।